एलर्जी, अस्थमा, पुरानी खांसी और साइनस जैसी बीमारियों से अगर आप परेशान हैं तो सिर्फ एक नुस्खा आपके बहुत काम आएगा। उसके लिए आपको सिर्फ ये जो पीपली है ये लेनी है और इसको थोड़ा सा सेक लेना है और ठंडा करके इसका पाउडर बना लेना है। और उसके बाद बस 1 ग्राम पीपली पाउडर लगभग ½ टीस्पून के बराबर आपको लेना है और शहद में इसको मिक्स करके अच्छे से खा लेना है, यानी कि चाट लेना है। और उसके बाद आपको कोई पानी वगैरह नहीं पीना है। इससे आप खुद ब खुद देखेंगे थोड़े ही दिन में आपको फ़र्क नज़र आएगा और आपकी एलर्जी, पुरानी खांसी, साइनस और ये अस्थमा जैसी परेशानियां जो हैं वो बिल्कुल ठीक होने लगेंगी। आपको ये 90 दिन तक यानी कि 3 महीने तक लेना है।